YouTube पर टाइम पास करते करते मन भर गया हो तो चलो अब उन्हीं वीडियो से पैसे कमाएं। लेकिन सबसे पहले इस वीडियो को सेव कर लो। आपको गूगल पे जाके rumble.com सर्च करना और फिर वेबसाइट पे जाके अपना फ्री अकाउंट क्रिएट कर लेना है। अकाउंट क्रिएट करने के बाद आपको YouTube पर जाना है और वहां पर किसी भी ट्रेंडिंग टॉपिक को सर्च कर लेना है, जैसे फनी वीडियोस। उसके बाद आपको फिल्टर्स में जाके क्रिएटिव कॉमन्स को सिलेक्ट कर लेना है ताकि आपकी वीडियोस के ऊपर कॉपीराइट ना आए। अब आपको इन वीडियोस में से उन वायरल वीडियोस को सिलेक्ट करना है जिन पर 1 लाख से ज्यादा व्यूज हो चुके हैं और उस वीडियो को डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको सेम वीडियो को rumble.com पे अपलोड कर देना और वहां पर आप अपने हर एक व्यू पे पैसे कमा सकते हो कि वहां पे मोनेटाइजेशन सबके लिए एनेबल्ड रहता है। तो अर्निंग करने के लिए इस मेथड को अभी स्टार्ट कर दो। और एक और चीज आप कर सकते हो अर्निंग करने के लिए, मेरे पेज को फॉलो भी कर सकते हो।